السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. دوسرے پارے میں سورہ بقرہ کی آیت 185 اور 186 تلاوت کی گئی. ترجمہ سماعت فرمائیے. رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو انسانوں کے لیے سراسر ہدایت ہے اور ایسی واضح تعلیمات پر مشتمل ہے جو راہ راست دکھانے والی اور حق و باطل کا فرق کھول کر رکھ دینے والی ہیں. لہذا اب سے جو شخص اس مہینے کو پائے اس کو لازم ہے کہ اس پورے مہینے کے روزے رکھے, اور جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں روزوں کی تعداد پوری کرے. اللہ تمہارے ساتھ نرمی کرنا چاہتا ہے, سختی کرنا نہیں چاہتا. اس لیے یہ طریقہ تمہیں بتایا جا رہا ہے تاکہ تم روزوں کی تعداد پوری کر سکو, اور جس ہدایت سے اللہ نے تمہیں سرفراز کیا ہے اس پر اللہ کی کبریائی کا اظہار اور اعتراف کرو اور شکر گزار بنو. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بندے اگر تم سے میرے متعلق پوچھے تو انہیں بتا دو کہ میں ان سے قریب ہی ہوں. پکارنے والا جب مجھے پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا اور جواب دیتا ہوں. لہذا انہیں چاہیے کہ میری دعوت پر لبیک کہیں اور مجھ پر ایمان لائیں. یہ بات تمہیں انہیں سنا دو, شاید کہ وہ راہ راست پا لیں. بہت قریب رمضان المبارک کا مہینہ آ چکا ہے, اور اسی مناسبت سے رمضان سے متعلق یہ دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں, اور آپ سبھی حضرات اس بات سے اچھی طرح واقف ہیں. ہم ہر سال رمضان کا مہینہ بہت ہی اہتمام کے ساتھ عبادت میں, روزوں میں, تلاوت میں, تراویح میں, تہجد میں, خیر خیرات, صدقات, زکوٰۃ کی ادائیگی میں, شب قدر کی تلاش میں, اللہ کے ذکر و اذکار میں, جس کو اللہ جتنی توفیق دے اتنا زیادہ اہتمام کے ساتھ وہ رمضان کا یہ مبارک مہینہ گزارتا ہے. تو اب ہمارے لیے یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ ہماری زندگیوں میں اللہ تعالیٰ نے بہت قریب ہم کو اس مہینے سے کر دیا ہے, اور ہم اللہ کی ذات سے امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ضرور بضرور یہ مہینہ ہم کو ایک بار پھر میسر آئے گا, اور اللہ سے ہم توفیق کے طلبگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے کی قدر کرنے کی پوری پوری توفیق عنایت فرمائے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا.
और कुरान क्या है? हुदल लिन्नास, तमाम इंसानों के लिए हिदायत है। वबय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरकान, ये हिदायत को, सीधे रास्ते को अल्लाह तक पहुंचने का जो रास्ता, जो तरीक़ा अल्लाह ताला ने मुतय्यन किया है उसको बता देने वाली ये किताब है, और हक और बातिल में, सही और गलत में बिल्कुल वाज़े तौर पर फ़र्क कर देने वाली ये किताब है जिसको फुरकान कहा गया। ये महीने में चूँकि कुरान नाजिल हुआ है इसीलिए अल्लाह ताला ने साथ ही फरमा दिया, फमन शहीद मिनकुम अश्शहर फलयसुम, तुम में से जो कोई ये महीना पाए उसके अंदर वो रोज़े रखे। तो मालूम यह हुआ कि रमज़ान की सबसे बड़ी फजीलत नुज़ूल कुरान है। कुरान मजीद 23 साल के अरसे में आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा करके, कभी कुछ सूरत, कभी कुछ आयतें, कभी इधर की सूरत का कोई हिस्सा, कभी उधर की सूरत का कोई हिस्सा, इस तरह से 23 साल में ये 30 पारे और 6000 से ज़ायद आयतों पर मुश्तमिल 114 सूरतें अल्लाह ताला ने अपने नबी पाक, नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। लेकिन उलमा और मुफस्सरीन का इस बात पर इत्तेफ़ाक़ है कि नुज़ूल कुरान का आगाज़ रमज़ानुल मुबारक के महीने में हुआ, और कुरान मजीद लौह महफूज से पहले आसमान तक नाजिल किया गया, फिर पहले आसमान से आहिस्ता आहिस्ता 23 साल के अरसे में ये कुरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल किया गया। तो आगाज़ नुज़ूल कुरान का ये महीना है, और इसको इतने एहतमाम के साथ अल्लाह ताला ने बयान किया है, और उसके साथ साथ ये भी हुक्म दे दिया गया है कि इसके अंदर रोज़े रखे जाएं। तो इससे मालूम होता है कि कुरान का नुज़ूल बंदों की हिदायत का रास्ता, बंदों की हिदायत का सामान फराहम कर देना अल्लाह ताला के नज़दीक ये सबसे बड़ा काम है, और इसको अल्लाह ताला ने इतनी अहमियत दी है, किसी और मामले को इतनी अहमियत नहीं दी। बेशुमार वाकयात कायनात के अंदर रुनुमा हुए, आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा किया, हज़रत हव्वा को पैदा किया, आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल फरमाई, उनको आसमान से ज़मीन पर भेजा, फिर आदम और हव्वा के ज़रिए से नस्ल इंसानी का आगाज़ हुआ, फिर आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने औलाद अता फरमाई, औलाद आदम फलती फूलती रही, फिर आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में अंबिया अलैहिस्सलाम का सिलसिला चला, नूह अलैहिस्सलाम भी उसी सिलसिले से आए, नूह अलैहिस्सलाम की दावत का वो ज़बरदस्त ज़माना गुजरा 950 साल का, फिर अल्लाह ताला से नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि कश्ती बनाओ, कश्ती बनाई गई, तूफ़ान आया, सारी दुनिया को गर्क कर दिया गया सिवाय कश्ती वालों के, फिर कश्ती किनारे से लगी। इस तरह से अगर हम गौर करते चले जाएं तो एक एक पैगंबर के वाक़यात का एक लंबा सिलसिला हमको मिलता है, और हर सिलसिला, हर वाक़या इस बात का मुतकाज़ी है कि उसका शुक्र अदा किया जाए, उसके शुक्राने में अल्लाह के सामने सरबसजूद हो जाएं, उसके शुक्राने में रोज़े रखे जाएं, उसके शुक्राने में अल्लाह की बड़ाई और तकबीर बयान की जाए, उसके शुक्राने में क़ियाम लैल का अहतमाम किया जाए। मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात, फिरौन से नजात का वाक़या, जादूगरों से मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला और उसमें मूसा अलैहिस्सलाम का हक़ साबित हो जाना, जादूगरों का बिला तामुल ईमान लाने का ऐलान कर देना, एक एक वाक़या इतना अजीम है कि हर वाक़े पर जी चाहता है कि इसका शुक्राना अदा किया जाए। आज के हमारे अपने अंदाज में हम अगर कहें तो इसका जश्न मनाया जाए, चिरागां किया जाए, रोशनी की जाए, लोगों के सामने ऐलान किया जाए कि हमारे फलां फलां पैगंबर को अल्लाह ताला ने आज के दिन जालिमों से निजात दी, उनको अल्लाह ताला ने हक साबित करके उनकी हक्कानियत का ऐलान किया,
हर मौके पर जी चाहता है कि इसका जश्न मनाया जाए, लेकिन पूरी तारीख अंबिया इस बात पर शाहिद है कि किसी भी मौके पर अल्लाह ताला ने ऐसा कोई हुक्म नहीं दिया। एक आशुरे के रोज़े के बारे में इसकी तफसील मिलती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले यहूद से दरियाफ्त किया कि तुम आशुरे का रोज़ा क्यों रखते हो। उन्होंने कहा कि आज मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फिरौन से नजात अता फरमाई थी, उसी के शुक्राने में हम रोज़ा रखते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तस्दीक फरमाई और मुसलमानों को हुक्म दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम की नजात का शुक्र अदा करने के हम तुमसे ज़्यादा मुस्तहिक हैं। इसीलिए मुसलमानों को हुक्म दिया कि तुम एक दिन का रोज़ा रखते हो तो हमको चाहिए कि हम दो दिन के रोज़े रखें, 9-10 या 10-11 का रोज़ा रखो और यहूद की मुखालिफत करो। तो ये एक अजीम मामला था। उसके बाद जब नुज़ूल कुरान का मौका आया तो अल्लाह ताला ने ये सारे वाक़ियात को छोड़कर नुज़ूल कुरान के वाक़े को इतनी अहमियत दी कि उसका ऐलान वाज़े अंदाज में इन आयात में फरमाया कि शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल किया गया। हुदल्लिन्नासि वबय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरक़ान, ये कुरान कोई मामूली किताब नहीं है, ये लोगों की हिदायत का सामान है। दुनिया में जब लोग आए हैं तो दुनिया की खुश रंगी में, दुनिया के आसाइश में, दुनिया के एक एक चीज़ को हासिल करने की दौड़ धूप में मुमकिन है कि लोग मुझे भूल जाएं, गलत रास्ते पर चले जाएं। ऐसे में उनकी हिदायत अगर कोई चीज़ कर सकती है तो वो मेरा कलाम है। हुदल्लिन्नास, तमाम इंसानों के लिए हिदायत है। इसमें ये बात बता रही है कि ये किताब तमाम इंसानों के लिए, मुसलमानों के लिए भी है, यहूदियों के लिए भी है, नसरानियों के लिए भी है, पारसियों के लिए, हिंदुओं के लिए, सिखों के लिए, बुद्धिस्टों के लिए। दुनिया की कोई कौम ऐसी नहीं है जिससे ये किताब मुखातब नहीं है, हर कौम से यह किताब मुखातब है। इसलिए कि कोई भी मज़हब पर चलने वाला शख्स कितने ही खुलूस दिल के साथ अपने खुदा की, जिसको वो मानता है, अपने माबूद की, अपने प्रभु की, अपने भगवान की इबादत करे, पूजा करे, कुछ भी करे, कोई भी चीज़ अल्लाह के पास काबिल कबूल नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला ने इस कलाम के ज़रिए से ऐलान कर दिया है कि इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह ताला के पास काबिल कबूल अगर कोई मज़हब है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम है। वमन यब्तगी गैरल इस्लामी दीनन फलन युक़बल मिन वहुव फिल आखिरति मिनल खासिरीन, जो कोई इस्लाम के अलावा कोई और दीन, कोई और मज़हब, कोई और अकीदा लेकर आएगा, अल्लाह ताला के पास वो कबूल नहीं किया जाएगा। ये दौर टेक्नोलॉजी का जिसमें मैं और आप सांस ले रहे हैं, ये दौर तो ईमान वालों के लिए बड़ी आसानी का दौर है। एक छोटी सी डिवाइस हमारे हाथ में होती है इलेक्ट्रॉनिक की, फ़ोन की शक्ल में, टैब की शक्ल में, कंप्यूटर की शक्ल में, ऑनलाइन हर चीज़ इस वक्त हो रही है। जब तक कि उसका करेक्ट पासवर्ड आप टाइप नहीं करते हैं वो एक्सेप्ट नहीं होती। आपके पासवर्ड में एक नुक्ते की अगर ऊंच नीच हो जाए, इधर का उधर, उधर का इधर हो जाए, पूरे स्पेलिंग आपने करेक्ट टाइप किए हैं लेकिन एक एक इधर का उधर हो गया, बी इधर का उधर हो गया, एक्सेप्ट नहीं करता। अल्लाह ताला खालिक कायनात है, वो मालिकुल मुल्क है, वो ज़ुल जलाल वल इकराम है, वो अहकमुल हाकिमीन है, उन्होंने इस कायनात को वजूद बख्शा है, वो अपने अलावा किसी और की बंदगी को कैसे कबूल कर सकते हैं? अपनी ज़ात के साथ, अपनी सिफात के साथ किसी और के शरीक को कैसे कबूल कर सकते हैं? फलई कबल अमीन, अल्लाह ताला उसको हरगिज़ कबूल नहीं फरमाएंगे। वहुआ फिल आखिरत मिनल खासिरीन, वो खसारा पाने वालों में हो जाएगा। इसलिए इस हिदायत को लोगों के सामने वाजे करने की खातिर जिस किताब को अल्लाह ताला ने नाजिल किया है वो कुरान मजीद है। तो ये सारी गुफ्तगू का हासिल यही है कि इंसानों पर, बनी नौ इंसान पर अल्लाह का सबसे अजीम तरीन इनाम कुरान मजीद है। इस अजीम तरीन इनाम का तकाजा ये है, उसका हक है कि उसका शुक्र अदा किया जाए। वो शुक्र अदा करने का तरीका भी अल्लाह ही बताता है।
क्या फरमाता है, फमन शहीद मिनकुम अश-शहर फलयसुम, तुम में से जो कोई इस महीने को पाए इस अजीम इनाम के शुक्राने में उस पूरे महीने के रोजे रखे। एक और गुफ्तगू थोड़ी सी मैं आगे बढ़ के करने की जरूरत करता हूं, वो ये है कि खुद पैगंबरों के बेअसत, पैगंबरों के पैदाइश, पैगंबरों की रवानगी दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाई, उसको भी अल्लाह ताला ने छोड़कर नुज़ूल कुरान को ज्यादा अहमियत दी। आप मेरी बात समझ सकते हैं, दौरे हाजिर में मुसलमानों के अंदर जितने तबकात पनप रहे हैं उसमें एक तबका ये भी है कि कहता है कि हमको कुरान हुजूर के जरिए मिला, बिला शुबा इसमें कोई रत्ती बराबर शुबा नहीं किया जा सकता। लेकिन दूसरी तरफ यह भी अपनी जगह अटल हकीकत है कि कुरान जब तक के नाजिल नहीं हुआ कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह को पहचानने के काबिल नहीं था। वो उस वक्त तक के मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह थे, जब कुरान नाजिल हुआ तो मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह को मोहम्मद रसूलुल्लाह बना देता है। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानने के लिए भी कुरान मजीद ज़रूरी है, सहाबा किराम को पहचानने के लिए भी कुरान मजीद ज़रूरी है, औलिया अल्लाह को पहचानने के लिए भी कुरान मजीद ज़रूरी है, मलाइका और उनकी शान और शौकत को पहचानने के लिए कुरान मजीद ज़रूरी है, जन्नत और जहन्नम को जानने के लिए कुरान मजीद ज़रूरी है, अल्लाह की इबादत का तरीक़ा क्या हो सकता है उसको जानने के लिए कुरान मजीद ज़रूरी है, अल्लाह के साथ शिर्क क्या है, तौहीद क्या है, इस फ़र्क को जानने के लिए कुरान मजीद ज़रूरी है। गर्ज ये कि अकायद हों, आमाल हों, इबादत हों, माशरत हो, मामलात हो, माशियात हो, ज़िंदगी का कोई शोबा क्यों ना हो, हर शोबे की रहनुमाई के लिए सिर्फ़ और सिर्फ कुरान मजीद ज़रूरी है। यह ऐसा बड़ा इनाम है कि उसका शुक्राना जितना अदा किया जाए कम है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया फमन शहीद मिनकुम अश-शहर फलयसुम। अब रोज़ा रखना है, रोज़ा रखने के बारे में पिछली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ये रोज़ा सिर्फ तुम्हारे ऊपर फ़र्ज नहीं किया गया बल्कि पिछली कौमों पर भी रोज़ा फ़र्ज किया गया था, लेकिन पिछली उम्मत के लोगों के लिए रोज़ा रखने के अहकाम किसी कदर मुख्तलिफ थे। रोज़ा बीबी मरियम ने रखा, कुरान मजीद इस बात पर शाहिद है कि जब बीबी मरियम को वज़ह हमल का वक्त आया ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का, तो घबराई और शर्मिंदा हुई, उन्होंने अल्लाह ताला से अर्ज किया कि अल्लाह अगर ये बच्चा पैदा होगा तो लोग मुझे ताना देंगे, मैं लोगों के सामने क्या मुंह दिखाऊंगा। तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जब बच्चा पैदा हो जाए तो तुम बच्चे की तरफ इशारा करना और कह देना कि मैं रोज़े से हूँ। चुनांचे ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, लोग दौड़े हुए आए, बीबी मरियम को बुरा भला कहने लगे, बड़ी सख्त आजमाइश का वक्त था। बीबी मरियम ने खामोशी इख्तियार की, हज़रत ईसा की तरफ इशारा कर दिया, ईसा अलैहिस्सलाम बोल उठे, قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا, कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह ने मुझे किताब दी और नबी बनाया। तो इस वाक्य से पता चलता है कि उस वक्त जो रोज़ा था उसमें बातचीत करना मना था। तो रोज़ा तो बीबी मरियम ने रखा लेकिन बातचीत करने की इजाज़त नहीं थी। इसी तरह दाऊद अलैहिस्सलाम भी अपने ज़माने में रोज़ा रखते थे और पिछली उम्मतों के रोज़ों में सहर का हुक्म नहीं था, सहर की सहूलत नहीं थी। हमको जो रोज़ा दिया गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सहर करने का हुक्म दिया और सहरी के अंदर फरमाया कि सहरी का खाना खाओ, इसमें अल्लाह ने तुम्हारे लिए बरकत रखी है। खाना भी खाया गया, ताकत और कुव्वत भी रोज़े के अंदर हासिल की गई, अल्लाह की बरकत भी हासिल हुई और अजर व सवाब भी मिला, नबी की सुन्नत भी अदा करने का मौका दिया गया। ये अल्लाह का कितना बड़ा फ़ज़ल है। तो ये रोज़े की नौइयत बदल गई। फिर अल्लाह ताला ने आगे की आयत में फरमाया कि कुलू वश्रबू हत्ता यतबयन लकुमुल खैतुल अबयज़ु मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र। सुबह में जब रात की तारीकी और सुबह की सफ़ेदी, ये दोनों धारियाँ जब आपस में मिलते हैं जुलने लगती हैं उस वक्त तक के खाओ और पियो। मतलब ये है कि इफ्तार से लेकर सहर तक आदमी खा सकता है, पी सकता है, अपनी बीवी के पास जा सकता है, शहवत पूरी कर सकता है। ये अल्लाह का बड़ा करम और उसका इनाम है। ये रोज़े रखने के बारे में अहकाम दिए गए।
फिर इन रोज़ों के साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के महीने के गुजारने के सिलसिले में हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो मशहूर हदीस जो हमेशा आप सुनते ही रहते हैं, सिर्फ ये मुज़ाकरा है, तस्करा है कि मैं भी कुछ याद कर लूँ, आप भी कुछ याद कर लें ताकि आइंदा महीने में हमको अमल करने में आसानी और सहूलत हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी शाबान में खुतबा इरशाद फरमाया और कहा कि लोगों, तुम्हारे ऊपर एक अजीम महीना साया फिगन होने जा रहा है, ये बरकत वाला महीना है, मुबारक महीना है, इसके अंदर एक रात है जो हज़ार महीनों से बेहतर है, ये वो महीना है जिसमें मोमिन का रिस्क बढ़ा दिया जाता है, ये शहर मुवासात है, आपस में एक दूसरे के साथ हमखारी और हमदर्दी करने का महीना है। इस महीने में जो कोई किसी रोज़ेदार को इफ्तार कराए तो अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं, और अगर कोई पेट भर किसी को खाना खिला दे तो अल्लाह ताला उसको गुनाहों से ऐसे पाक कर देते हैं जैसे आज ही उसकी माँ ने उसको चुना है। लोगों ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हमें इतनी सख्त नहीं है कि लोगों को पेट भर खाना खिला सकें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पेट भर खिलाने पर मौकूफ़ नहीं है, बल्कि तुम अगर किसी को एक घुट पानी पिला दो, एक घुट लस्सी पिला दो, तब भी अल्लाह ताला तुमको ये अजर अता फरमाएंगे। और आपने फरमाया कि जो किसी रोज़ेदार को इफ्तार कराए तो उस रोज़ेदार के अजर के बराबर इफ्तार कराने वाले को भी अजर दिया जाता है, और रोज़ेदार के अजर व सवाब में कोई कमी नहीं की जाती। तो इफ्तार कराने की फजीलत बयान कर दी गई, सहरी खाने की फजीलत बयान कर दी गई, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीगर रिवायात में फरमाया कि अल्लाह ताला का इरशाद है कि अस्सौमुली, रोज़ा तो मेरे लिए, वाना अज्जी बिही, और मैं ही उसकी जजा देता हूँ। मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन ने कहा है कि हर इबादत का अजर व सवाब मिकदार के तौर पर अल्लाह ताला ने मुकर्रर फरमा दिया कि ये अजर, ये नेकी का ये अजर मिलेगा। कोई आदमी अल्लाह के रास्ते में एक पैसा खर्च करता है तो उसके बारे में कुरान मजीद कहता है कि मसलुल्लज़ीन युन्फिकून अमवालहुम फी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अंबतत सब'अ सनाबिल फी कुल्लि सुंबुलतिन मि'अतु हब्बा वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। जो कोई एक दिरहम, एक रुपया, एक दिनार अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, उसकी मिसाल ऐसी है, एक दाना ज़मीन में बो दिया गया, फिर उससे एक पौधा निकला, उसमें 7 भुट्टे लगे, हर भुट्टे में 100-100 दाने, इस तरह से एक नेकी का अजर 700 गुना तक अल्लाह ताला बढ़ा कर देते हैं। वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा, फिर इसके बाद भी अल्लाह जितना चाहे उसमें इजाफा कर सकते हैं, अल्लाह के पास कोई कमी नहीं है। वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह बड़ी वसअतों वाला है। तो किसी ना किसी हद तक के उसकी लिमिट मुकर्रर कर दी गई। आदमी बैतुल्लाह जाता है, हरम शरीफ में नमाज पढ़ता है, आप जानते हैं कि 1 लाख नेकियों का सवाब मिलता है। हरम शरीफ की एक नेकी 1 लाख नेकियों के बराबर, हरम नबवी की एक नेकी 50,000 नेकियों के बराबर, और बैतुल मुकद्दस की, मस्जिद अक्सा की एक नेकी 50,000 नेकियों के बराबर। जब बंदा मस्जिद में आकर एक वक्त की नमाज पढ़ता है तो उसका अजर 25 गुना से 27 गुना तक बढ़ा दिया जाता है। तो हर नेकी के बारे में आप देखेंगे कि उसकी कोई ना कोई मकदार मुकर्रर है, लेकिन रोज़ा के बारे में अल्लाह ताला का अजीम इरशाद है कि अस्सौमुली, रोज़ा तो मेरे लिए है, मैं ही उसकी जजा देता हूँ। और एराब के फ़र्क को ज़ाहिर करते हुए मुहद्दिसीन ने बताया है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही उसकी जजा बन जाता हूँ। अब ये अल्लाह ही बेहतर जानता है कि उसकी कितनी जजा होगी, कितना अजर सवाब मिलेगा। जब मिलेगा, जिसको मिलेगा उसी वक्त पता चलेगा कि रोज़े का अजर सवाब कितना ज़्यादा होगा। फिर रोज़े के बारे में बड़ी फजीलतें आई हैं। रोज़ेदार के मुंह की बदबू अल्लाह ताला के नज़दीक मिश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है। रोज़ेदार के हक में इफ्तार तक समंदर की मछलियाँ और बिलों में चूंटियाँ तक उसके हक में दुआएं मग़फ़िरत करती हैं। बेशुमार फ़ज़ाइल रोज़ेदार के सिलसिले में अहादीस में हमको मिलते हैं। ये सारी तरगीबात जब हम सुन रहे हैं तो मेरा और आपका एक फरीज़ा बन जाता है कि इस अजीम इबादत को हम किसी छोटे मोटे बहाने की वजह से छोड़ने के मुर्तकिब ना हो जाएं। पूरी पूरी 100% कोशिश करें कि हर हाल में हम रोज़ा रखें। हाँ, चंद लोगों को अल्लाह ताला ने इस्तिस्ना दिया है,
وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. تم میں سے جو کوئی مریض ہے یا سفر کی حالت میں ہے تو اتنے دنوں کے روزے وہ چھوڑ کر بعد میں اس کی مدت پوری کر لے. اب سفر کے کیا مسائل ہو سکتے ہیں, بیمار کی کیا تعریف ہو سکتی ہے, کن بیماریوں میں روزہ چھوڑا جا سکتا ہے, اس کی تفصیلات آپ فقہ کی کتابوں میں دیکھ سکتے ہیں اور اپنے اپنی کیفیت کے مطابق نیک صالح ڈاکٹر کے مشورے پر عمل کیا جا سکتا ہے. ہر ڈاکٹر کے مشورے پر عمل نہیں کیا جا سکتا. دور حاضر میں ایسے ڈاکٹرز ہیں جو بڑے کمرشل ہیں اور تعصب پسند لوگ یا دین اور مذہب سے بیزار لوگ وہ تو بہرحال روزہ چھوڑنے کے لیے کہیں گے, مختلف قسم کے نگیٹو کامنٹس آپ کے مذہب پر کریں گے, اس لیے ان لوگوں کی بات نہ مانی جائے, نیک اور صالح متقی ڈاکٹر کا مشورہ لے کر اس پر عمل کیا جائے. دور حاضر میں ہم میں سے بہت سارے لوگ بیمار ہیں, بی پی کے, شوگر کے, کڈنی کے, ہارٹ کے اور گھٹنوں کے درد کے اور مختلف قسم کی ایسی بیماریاں ہیں جس کا علاج زندگی بھر جیسا کہ کہا جاتا ہے ممکن نہیں ہے. تو اسی صورت میں اپنے اپنے کیفیات کے اعتبار سے عمل کیا جا سکتا ہے. لیکن جو کوئی روزہ رکھنے کے قابل نہ ہو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے روزے کا فدیہ ادا کر دے. لیکن اگر روزہ رکھنے کی طاقت آنے کا امکان ہے, چند دن بیمار ہیں بعد میں اچھے ہو جائیں گے, تو جتنے دن بیماری کے تھے اتنے دنوں کے روزے چھوڑ کر رمضان کے بعد اس کی قضا کر لی جائے. اگر کوئی روزہ رکھ سکتا ہے پھر بھی نہیں رکھتا تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ بہت بڑا مجرم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو روزہ رکھنے کی طاقت کے باوجود روزہ نہ رکھے اس کے بعد وہ زندگی بھر بھی روزہ رکھے تو اس ایک روزے کے برابر اس کا اجر نہیں ہو سکتا. تو جو صحت مند لوگ ہیں, نوجوان ہیں جن کے اندر طاقت اور صلاحیت ہے روزہ رکھنے کی, ان کو تو ہرگز روزہ نہیں چھوڑنا چاہیے. لیکن جو شرعی عذر رکھتے ہیں وہ اگر روزہ چھوڑیں تو ایک روزے کی قضا ایک روزہ ہی شمار کی جائے گی اور اسی اعتبار سے وہ اپنے روزوں کی قضا ادا کر سکتے ہیں رمضان کے بعد. اور اگر بالکل قضا کے بھی کوئی امکانات نہیں ہے تو پھر وہ فدیہ ادا کر دیں. پھر روزے کے بارے میں, اگر کسی نے روزہ رکھ لیا اور جان بوجھ کے روزہ توڑ دیا تو پھر اس کا فدیہ تو بہت بڑا ہے. اس کا فدیہ یہ ہے کہ مسلسل 2 مہینے کے 60 دنوں کے روزے مسلسل رکھے, ایک روزے کی قضا میں روزہ رکھا تھا توڑ دیا, جان بوجھ کے توڑ دیا, دیکھیں گے بعد میں اللہ مالک. اگر اس نے ایسا کیا ہے تو پھر اس کی قضا یہ ہے کہ وہ مسلسل 2 مہینے کے روزے رکھے. اگر 59 دن کے روزے رکھ چکا تھا مسلسل, 60ویں دن روزہ نہیں رکھ سکا تو پھر نئے سرے سے 60 دن کے روزے اس کو رکھنا پڑے گا. یہ سزا ہے اس کی جو جان بوجھ کے روزہ چھوڑ دیتا ہے, جو جان بوجھ کے روزہ توڑ دیتا ہے. تو اس لیے روزوں کے بارے میں کسی قسم کی غفلت کا شکار ہم لوگ نہ ہونے دیں اپنے آپ کو. اللہ تعالیٰ نے کتنے صاف الفاظ میں فرمایا, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے, مشکل نہیں چاہتا. الدین یسر, دین آسان ہے. روزہ رکھنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ضرور ہے لیکن اس میں کتنی سہولتیں اللہ نے رکھی ہیں. آپ بات چیت کر سکتے ہیں اور اپنے روزمرہ کے کام کاج کرتے ہوئے روزہ رکھ سکتے ہیں. رات میں آپ کو کھانا پینا اور اپنی بیویوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا ہے. یہ ساری سہولتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا. ہمارے وطن میں, ہمارے برادران وطن میں, ان کی اپنے مذہب میں کچھ ایسی سخت پابندیاں ہیں جس کو دیکھنے اور سننے کے بعد بڑی پریشانی ہوتی ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو مسلمان بنایا اور آسان دین عطا فرمایا. کتنے لوگ ہیں جو ایک خاص زمانے میں کالے کپڑے پہن لیتے ہیں, کسی خاص مورتی کی پوجا کا انہوں نے قصد کر لیا, منت مان لی, تو 2 مہینے, 40 دن, جو بھی ان کی مدت انہوں نے فکس کر لی ہے, اتنے دنوں میں کڑاکے کی سردی, صبح اٹھ کے 4 بجے رات کو ٹھنڈا پانی نہانا ہے, گرم نہیں نہا سکتے, اور بستر پہ نہیں سونا ہے, نیچے سونا ہے, چپل پہنے بغیر پھرنا ہے, اپنے ہاتھ سے پکا کے کھانا ہے. ایسی سخت ترین پابندیاں وہ اپنے آپ پر لگا لیتے ہیں. پھر منت پوری ہونے کے بعد جس مندر پہ جا کے پوجا کرنا ہوتا ہے, بتایا گیا ہے کہ بڑے پہاڑ کے اوپر, بڑے کٹھن راستوں کے اوپر وہ مندر بنی ہے اور اس کے اوپر ننگے پیر چڑھ کے جانا ہے ان کو, جا کے وہاں پوری منت پوری کرے بعد پھر وہ آزاد ہو جاتے ہیں. تو ایسے بہت سارے واقعات
बहुत सारी पाबंदियां दीगर मजहब वालों ने अपने आप पर लागू कर ली हैं, इसके मुकाबले में अल्लाह ताला जो हम पर बड़ा करीम है, बड़ा रहीम है, बड़ा शफीक है, इतने रोज़े रखने के बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो महीना है जिसमें मोमिन का रिस्क बढ़ा दिया जाता है। देखने में दिन भर भूखे प्यासे हैं, लेकिन जब खाने का मौका मिलता है तो इतना खाते हैं कि आम दिनों में भी नहीं खाते। और अल्लाह ताला की इतनी नेमतें हमको मैसर आती हैं, 11 महीने वो सारी नेमतें हमको मैसर नहीं आती। ये अल्लाह का बड़ा करम है कि चंद घंटे अल्लाह के लिए भूखे रह जाओ, फिर उसके बाद अल्लाह इतना खिलाते हैं कि आम दिनों से ज़्यादा आदमी को खाने के लिए मिलता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान कितना सच्चा है, ख़ास तौर से हमारे दौर में इतनी रिस्क की फरावानी है कि हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते। ये और बात है कि दुनिया में प्रोपोगंडा उसके खिलाफ हो रहा है। लोग कहते हैं भाई इतने लोग बच्चे पैदा हो जाएंगे तो कहाँ से लाकर खिलाएंगे, कहाँ से पालन पोषण होगा उनका। लेकिन आप देखिए, ये सब माशाल्लाह बड़े बुजुर्ग हजरात यहाँ तशरीफ़ फरमाए, आप सब जिंदगी के बड़े तजुर्बात रखते हैं, आपको अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि जितना रिस्क, जितने फल, जितना अनाज, जितने अनवा व अकसाम की चीज़ें आज हमको मैसर हैं, 20-25-30 साल पहले उतनी कहाँ थी। एक से एक आला तरीन खाने की चीज़ें हमको अल्लाह दे रहा है। आबादियाँ बढ़ चुकी हैं, महंगाई भी बढ़ी है, उसके साथ साथ आमदनियों में भी इजाफा हुआ है। अल्लाह खैरुर राज़िकीन है, वो बेहतरीन रिस्क देने वाला है। इसलिए अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखना ये मोमिन की शान है। घबराने की जरूरत नहीं है कभी भी हमको। अल्लाह भूखा भी रखता है तो बेहिसाब खिलाने पर कुदरत भी रखता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल रोज़ा भी रखते थे और उसको सौम्य विसाल कहा गया। सहाबे किराम ने देखा कि अल्लाह के रसूल बास दिनों में मुसलसल रोज़ा, रोज़े पर रोज़ा, न सहर है ना इफ्तार है, कई कई दिन गुजर रहे हैं। सहाबा को मालूम हुआ, सहाबे किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम हुज़ूर पर क़ुरबान होने वाली कौम थी, पता चला तो सब सौम्य विसाल शुरू कर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि सहाबे किराम सौम्य विसाल रखें, बुलाया, पूछा तुम भी सौम्य विसाल रख रहे? कहा हाँ या रसूलल्लाह, आपकी इत्तबा में हम सौम्य विसाल किए हुए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, तुमको अगर रोज़ा रखना इतना ज़्यादा तुम्हें शौक़ है तो हफ्ते में दो दिन रोज़ा रखो, पीर और जुमेरात को, और ज़्यादा रोज़ा रखने की इस्तेआत है। सहाबा ने अर्ज़ किया तो आपने फरमाया कि फिर महीने में 3 दिन रोज़े रखो, और ज़्यादा रखना चाहते हो तो सौम्य दाऊदी रखो, एक दिन रोज़ा रखो, एक दिन इफ्तार। ये आम दिनों के बारे में, रमज़ान के बारे में, रमज़ान के बारे में तो पूरा रमज़ान रोज़ा रखना है, लेकिन नफिल रोज़ों में सौम्य दाऊदी रखो। मेरा मुकाबला मत करो, तुम में से कौन है जो मुझ जैसा है, मैं तो अपने रब के पास खाता और पीता हूँ। ये शान रिसालत है, इसका मुकाबला आम आदमी नहीं कर सकता। लेकिन आम आदमी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिमिट फिक्स कर दी कि तुम सौम्य दाऊदी रखो, एक दिन रोज़ा रखो और एक दिन इफ्तार करो। ये है दीन की आसानी। अल्लाह ताला ने नमाज का हुक्म दिया और नमाज के बारे में इतनी पाबंदी लगाई कि किसी हाल नमाज नहीं छूट सकते। मुसाफिर भी हैं तो नमाज में कसर करेगा लेकिन नमाज अदा करेगा, छोड़ नहीं सकता। बीमार है तो भी नमाज अदा करेगा, मस्जिद नहीं जा सकता, घर में पढ़ेगा। खड़ा रहकर नहीं पढ़ सकता, बैठ कर पढ़ेगा। बैठ कर नहीं पढ़ सकता, लेट कर पढ़ेगा, इशारे से पढ़ेगा, नमाज पढ़ेगा। लेकिन हर एक को सिर्फ खड़े रहकर ही नमाज पढ़ना ज़रूरी नहीं कहा अल्लाह ताला। वजू करना ज़रूरी है, लेकिन अगर कोई वजू नहीं कर सकता तो तयम्मुम करने की इजाज़त देती। तो हर मुश्किल की आसानी भी अल्लाह ताला ने बयान कर दी। इसलिए फरमाया कि युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, मुश्किल नहीं चाहता। एक छोटी सी बात, क्योंकि मस्जिद उजाले शाह बहुत ही समझदार, पढ़े लिखे, बहुत ही दानिश्वर जमातों में काम करने वाले और बहुत दीनी समझ रखने वालों का ये मरकज़ है, ये मेरा अपना मानना है। तो इस मौके पर मैं आपके सामने एक बात ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि जब अल्लाह ताला ने अपने अहकाम में इतनी आसानी रखी है तो फिर यह हमारी कितनी कम अकली होगी कि हम छोटी छोटी चीज़ों पर एक दूसरे पर जोर देने लग जाएं कि नहीं, तेरी नमाज नहीं होती तू नीचे हाथ बांध रहा ऊपर बांध, तुम्हारी नमाज नहीं होती तुम पीछे इमाम के पीछे फातिहा नहीं पढ़ रहे, पढ़ो नहीं तो नहीं होती। पैरान चीर के ठहरना ज़रूरी है, और ये ज़रूरी है, वो ज़रूरी है, एक एक को परेशान करके हम अगर छोड़ दे रहे हैं कि भाई तुम्हारी नहीं हो रही, सिर्फ हमारी नमाज हो रही है, तुम हक पर नहीं है, सिर्फ हम ही हक पर हैं, ये बहुत ही कम अकली कम फहमी की बात है। पूरी उम्मत का फैसला है कि अइम्मा के तमाम मसालिक हक हैं,
हर मसलक की बुनियाद कुरान और हदीस पर है, कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि यही हदीस और कुरान पर है, बाकी सब कुरान और हदीस से हटके, नहीं, ये पूरी उम्मत का मुत्तफ़िका फैसला है। जब अल्लाह ताला ने अपने पाक कलाम में, अपने अहकामात में इतनी आसानियाँ दी हैं, तो मसलकों में भी, किसी मसलक में थोड़ा फ़र्क है, किसी मसलक में थोड़ा फ़र्क है, सब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से और कुरान मजीद से साबित है। इसलिए इस मौके पर ख़ास तौर से रमज़ान में कुछ लोग होते हैं बेचारे, वो भी हमदर्दी में ही, हम उनको बुरा भला तो नहीं कहेंगे, लेकिन हमदर्दी है भाई, वो बेचारे इतनी मेहनत से नमाज पढ़ रहे हैं, उनकी नहीं हो रही, उनको ये मसला बता देंगे, पकड़ के ज़बरदस्ती बता रहे, मगर कभी शिद्दत इख्तियार कर ले रहे और आपस में झगड़े हो रहे हैं। ऐसी कोई हरकत करने की हम जरूरत ना करें। आपके पास जो दलील है आप उस पर अमल कीजिए, हमारे पास जो दलील है हम उस पर अमल करेंगे। पूरी उम्मत एक मुत्तहिदा जिस्म की तरह हो जाए। दौरे हाजिर में इससे बड़े बड़े मसाइल हैं मिल्लत इस्लामिया के सामने, बिलखसूस मुल्क में हमारे ऐसे बड़े मसाइल हैं कि हमारा मज़हब ख़तरे में है, हमारे अकीदे ख़तरे में हैं, हमारी कौम ख़तरे में है, हमारे मदारिस ख़तरे में हैं, और बड़े बड़े चैलेंजेस इस वक्त हमारे लिए दरपेश हैं। इसलिए छोटे छोटे मसाइल में उलझकर आपस में तफरीके का शिकार हम न बने। कुरान मजीद ने जगह जगह इसका हुक्म दिया है कि वला तफरकू, तफरीके में मत पढ़ो, अगर तुम तफरीके में पढ़ोगे तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, फिर दुश्मन तुम्हारे ऊपर गालिब हो जाएगा। दौरे हाजिर वही है कि दुश्मन हम पर गालिब है और हमें आपस में लड़ने भिड़ने के लिए मौका फराहम कर दिया जा रहा है। यह हमारी नादानी है कि हम आपस में छोटे छोटे मसाइल पर उलझकर मस्जिदों को छोड़ दें, एक दूसरे पर कुफर के फतवे लगाएं, हक और नाहक के होने के फतवे लगाएं। हाँ, जहाँ बुनियादी अकायद में नक्स है उसकी इस्लाह तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन जो ज़ैली मसाइल हैं उस पर एक दूसरे को बर्दाश्त करें। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह ताला ने दीन में आसानी पैदा की है, मुश्किल पैदा नहीं की है। वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून, ये चंद दिनों के रोज़े हैं, इसको पूरा करो, अल्लाह की बड़ाई बयान करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो जो हिदायत का सामान अल्लाह ने तुम्हारे लिए फराहम किया है, ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ। 30 दिन के रोज़े रखने के बाद अल्लाह ताला ने ईद मनाने का हमारे लिए मौका फराहम किया। अल्लाह की बड़ाई किबरियाई बड़े ज़ोर शोर के साथ बयान की जाए, आखिरी अशरे में शब कदर का अहतमाम और उसकी तलाश का अहतमाम किया जाए, ये सारे उमूर हैं। फिर इसके साथ साथ एक और बात, ये महीना रोज़ों का, इबादतों का जिस तरह से है, उसी तरह अल्लाह के रास्ते में जद्दोजहद का भी ये महीना है। दो अजीम मारके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के महीने में सर किए, मुकम्मल किए। एक जंग बदर का मारेका था, बड़ी सख्त आजमाइश थी मुसलमानों के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुजूर दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ये मुट्ठी भर लोग अगर आज ख़त्म हो जाएंगे तो क़ियामत तक रुए ज़मीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई ना हो। क्या तड़पती होंगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक में जिस वक्त आपकी ज़ुबान मुबारक से ये अल्फाज अदा किए जा रहे हैं कि अल्लाह ये मुट्ठी भर लोग आज अगर ख़त्म हो जाएंगे क़ियामत तक तेरा नाम लेने वाला रुए ज़मीन पर कोई ना होगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाह की रहमत को जोश आया। दूसरे दिन मारका हुआ तो सूरत हाल ये हुई कि 313 1000 के ऊपर गालिब आए, 70 सरदारा ने क्रैश तह तेख किए गए और मुसलमानों को अल्लाह ताला ने फतह और नुसरत अता फरमाई। आसमान से फरिश्ते नाजिल हुए, सूरह अनफाल सूरह तौबा आप यौमुल बदर वगैरह के मौके पर उसकी तफसीलात सुनते और पढ़ते रहते। तो ये महीना जिद्दोजहद का भी है, ये महीना जिहाद की सबीलिल्लाह की भी है। और फिर वो आखिरी मारका फतेह मक्का का, 8 हिजरी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो ज़माना जब हिजरत के लिए आप निकले तो बेयारो मददगार, 2 नफरी पर मुश्तमिल ये काफिला, सिद्दीक अकबर हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बाद में एक गाइड को भी आपने ले लिया था। तो कितनी मुश्किल के साथ आम रास्ते को बदल कर दूसरे रास्ते से बचते बचाते गारों में छुपते हुए हिजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी, लेकिन रमज़ान ही के महीने में सिर्फ 8 साल के मुख्तसर से अरसे में वो सूरत हाल सामने आई कि अल्लाह का आखिरी रसूल 10,000 सहाबे किराम का जलीलुल कदर लश्कर लेकर उसी मक्के के ऊपर चढ़ाई करता है, तो अल्लाह ताला बग़ैर खून खराबे के, बग़ैर लड़ाई झगड़े के, बग़ैर किताल के, सिवाय चंद लोगों की कुर्बानियों के अल्लाह ताला ने फतह नुसरत से इनकार किया, दीन को ग़लबा अता कर दिया गया। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिलहुदा वदीनिल हक्क लियुज़हिरहू अलद्दीन कुल्लिही,
अल्लाह ताला ने इस दीन को ग़लबा अता फरमाया और दीन है ग़लबे के लिए। ये बात भी जहन में रखना चाहिए। हम लोग हमेशा डिफेंसिव अंदाज में एक दूसरे के साथ बिहेव करते हैं, हम तो मजहबी आदमी हैं भाई, हम बहुत बैकवर्ड हैं, पीछे रहने वाले। नहीं, अल्लाह ने अल्लाह के नबी को जो दीन दिया है, लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली, अगर मैं दीनदार हूँ, मैं दाढ़ी रखता हूँ, टोपी पहनता हूँ, इस्लामी लिबास पहनता हूँ, नमाज पढ़ता हूँ, रोज़ा रखता हूँ, दीन का ऊपर पाबंदी से अमल करता हूँ, तो मुझे सबसे ज़्यादा अपने आप को एडवांस समझना चाहिए और ज़माने के सामने तासुर देना चाहिए कि मैं अप टू डेट हूँ, तुम लोग आउटडेटेड हो। कल के दिन जब अल्लाह के हुजूर में पेशी होगी तो मैं आगे होगा, तुम पीछे होगे। ये एहसास एतिमाद के साथ हमको दीन पर अमल करना है और दुनिया को पैगाम देना है कि दुनिया के तमाम मसाइल का हल अल्लाह की किताब कुरान मजीद में है और दीन इस्लाम में है। ये जज्बा भी रमज़ान के अंदर हमारे अंदर उजागर करने की ज़रूरत है। और बातें तो बहुत सारी हैं, अल्लाह ताला ने जिस हद तक तौफीक इनायत फरमाई हमने कुछ बातें आपके सामने अर्ज़ की हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। वाखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.